लेक्चर नंबर 19 कॉन्ट्रैक्ट एक्ट मॉड्यूल 3 सील ऑफ गुड्स एक्ट. नाउ सी लास्ट टाइम वी हैव कवर्ड द सेकंड मॉड्यूल कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी. सो नाउ मॉड्यूल 1 मॉड्यूल 2 एंड मॉड्यूल 4 आर ओवर. नाउ व्हाट रिमेन्स इज द मॉड्यूल 3 व्हिच इज स्लाइटली लॉन्गेस्ट एंड बिट टफ टू अंडरस्टैंड. दैट इज द रीजन व्हाई आई हैड यू नो केप्ट इट पेंडिंग सो दैट वी नाउ डू इट नाउ. नाउ सी this is sale of goods act. So I had last time at the end of the lecture just given you an introduction and I had told you that property are of two types, immovable property and movable property. Now immovable property, if you are selling or buying a flat, a land or a landed property which comes under the category immovable property, the provisions of transfer of property act apply. And to goods which are movable property, goods which come under the category movable property, sale of goods act apply. In addition to this, the basic principles of contract what we have done in module 1 will definitely apply, but specially the sale of goods act will apply. So this module we will be dealing with sale of goods act. So the very first thing that we need to understand is that under the sale of goods act, first we need to understand the goods. Now we cover today certain definitions because you need to understand certain concepts to proceed with that. So now let us first see what goods are. See, accepting cash ko chhod ke jo kuch bhi hai, that can come under the category movable assets and that can be covered as goods. Let us see what the definition of goods is. Section 2 into bracket 7 defines goods. Every kind of movable property other than actionable claims and money. So actionable claim or money chhod ke jo kuch bhi movable property mein aata hai, that will be goods. And includes stock kya hota hai, shares, debentures, what you invest in company. Then growing crops, grass and things attached to or forming part of the land which are agreed to be severed before sale or under the contract of sale. So jab tak koi bhi tree hai, crops hai, timber hai, till the point it is attached to the earth, it will be immovable property. लेकिन अभी देखो क्रॉप किस लिए बनाता है कोई भी फार्मर, बेचने के लिए. तो वो जब भी काट के उसको अलग करता है, जो कटिंग रहता है, हार्वेस्ट बोलते हैं, वो जब भी कटिंग होता है उसी टाइम पे वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो जाता है एंड इट इज सेपरेटेड फ्रॉम द लैंड. सो दैट विल कम अंडर द कैटेगरी गुड्स. सो लेट अस सी व्हाट द डेफिनेशन इज अगेन. एवरी काइंड ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी ओनली लिविंग व्हाट एक्शनेबल क्लेम्स एंड मनी. सो एक्शनेबल क्लेम्स एंड मनी छोड़ के बाकी जो कुछ भी मूवेबल एसेट्स है या मूवेबल प्रॉपर्टी है, दैट विल कम अंडर गुड्स. तो वो गुड्स कंसिडर हो जाएगा. देन इंक्लूड्स स्टॉक्स एंड शेयर्स, सो जो इन्वेस्टमेंट कंपनी में होता है वो. ग्रोइंग क्रॉप्स, ग्रास एंड थिंग्स अटैच टू अर्थ और फॉर्मिंग पार्ट ऑफ लैंड विच आर एग्रीड टू बी सीवियर. सीवियर मीन्स कट एंड सेपरेट किया उसको बिफोर सेल और अंडर द कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल. The definition of goods can be broadly divided into what it includes and what it excludes. So ye definition exhaustive definition hai. Goods will include every kind of movables bearing ya chhod ke kya movable claims and money matlab jo cash hota hai currency wo goods nahi ho sakta hai. And actionable claim ek legal concept hai jo shayad aap abhi nahi samajh paoge lekin aapko batata hu, khali samajhne ka koshish karo, nothing to do with your exam. See abhi kya hota hai na, you are having two neighbors, you are A and you are having two neighbors, दो पड़ोसी है आपके, एक का नाम B है एक का नाम C है. अभी B और C के बीच में कुछ ठसन चल रहा है प्रॉपर्टी का, ऊपर से यू नो ट्रेसपास या कुछ वो किस्म का ये है. एंड B इज हैविंग अ चांस कि B ऐसे हो सकता है कि वो केस फाइल करे C के अगेंस्ट. नाउ A एंटर्स इनटू एन एग्रीमेंट विद B के ये जो तुमको कॉज ऑफ एक्शन मिल रहा है ना सी के अगेंस्ट, उसको मुझे दे दो. सो नाउ सी यू हैव अ राइट, बी हैज अ राइट टू फाइल केस अगेंस्ट सी.
वो राइट बी ए को बेच देता है, एंड नाउ ए कैन फाइल सूट अगेंस्ट सी, उसको एक्शनेबल क्लेम्स बोलते हैं। अभी आप शायद नहीं समझ पाओ, लेकिन इतना समझ लो कि दो लोगों के बीच में कुछ झगड़ा है, उनका जो राइट है दूसरे के एक दूसरे के खिलाफ करने का वो आप खरीद लेते हो, एंड देन यू कैन फाइल। अभी नाउ यू आर नॉट पार्टी टू दैट झगड़ा, आप तो उस झगड़े से कुछ मतलब नहीं रखते हो, लेकिन आप वो एक पार्टी के बिहाफ पे केस फाइल कर सकते हो, दैट इज एक्शनेबल क्लेम, एंड फॉरगेट फॉर द एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। सो एक्शनेबल क्लेम और मनी, मनी मीन्स करेंसी छोड़ के बाकी जो कुछ भी मूवेबल प्रॉपर्टी है दैट विल बी गुड्स। मूवेबल प्रॉपर्टी मीन्स वन दैट कैन बी मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। सो अभी देखो, अगर कोई आदमी कार बेच रहा है तो दैट इज गुड्स फॉर हिम, अगर कोई आदमी बाइक बेच रहा है टू व्हीलर दैट इज गुड्स फॉर हिम, अगर कोई घड़ी बेच रहा है दैट इज गुड फॉर हिम, मोबाइल डिवाइस जो हम लोग यूज करके अभी लेक्चर्स कंडक्ट करें वो कोई बेच रहा है दैट इज गुड्स फॉर हिम। तो आप जो कुछ भी बेचते हो दैट विल बी गुड्स। लॉ हैज गिवन टर्म एक्सटेंडेड मीनिंग एंड स्टॉक्स एंड शेयर्स, ग्रोइंग क्रॉप्स, ग्रास, ग्रास मीन्स गवत घास, देन ट्रीज, देन गुडविल। वॉट इज गुडविल? सी यू आर स्टूडेंट्स ऑफ कॉमर्स, सो यू नो वॉट गुडविल इज। इट इज़ अ रेपुटेशन दैट वन हैज़ अ फर्म और अ कंपनी हैज इन द आईज ऑफ द मार्केट, तो उसका अलग वैल्यूएशन होता है। इट इज़ अ फिक्शियस एसेट, लेकिन आप उसको बैलेंस शीट में क्लेम कर सकते हो एज अ एसेट, एंड इट कैन बी सोल्ड सेपरेटली, दैट गुडविल कैन बी सोल्ड सेपरेटली। सो गुडविल को भी एसेट मूवेबल में कंसिडर किया गया है। देन पेटेंट, पेटेंट ट्रेडमार्क, पेटेंट ट्रेडमार्क इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। पेटेंट मतलब कोई डिस्कवरी होता है, कोई प्रोडक्शन होता है, और अगर मुझे पेटेंट मिलता है ओनली आई कैन यूज़ दैट टेक्नोलॉजी टू प्रोड्यूस टू यू नो इंडस्ट्रियल यूज करके उसमें से पैसे कमाने का सिर्फ मुझे राइट होता है 20 सालों के लिए 10 सालों के लिए डिपेंडिंग अपॉन द वो जो पेटेंट है उसका टर्म जो रहता है उसके ऊपर। देन ट्रेडमार्क, ट्रेडमार्क जैसे अभी आप देखो आप टाटा का व्हीकल ले रहे हो तो टी कैसे होता है? सीधा होता है। होंडा का एच कैसे होता है? सीधा होता है। वही ह्युंडई का एच कैसे होता है? थोड़ा सा टेढ़ा होता है। सो दीज आर द ट्रेडमार्क्स। वो ट्रेडमार्क क्या करता है? ट्रेडमार्क हेल्प्स यू टू आइडेंटिफाई द गुड्स विद द प्रोड्यूसर। तो ट्रेडमार्क के हिसाब से आप वो प्रॉपर्टी का नहीं, वो गुड्स का जो क्वालिटी है या क्वांटिटी है उसका आप अंदाज लगा सकते हो। अभी ऐड आता है ना, नमक को टाटा का टाटा नमक, उसका मतलब क्या होता है कि टाटा का सॉल्ट हो। व्हाट इज स्पेशलिटी ऑफ टाटा सॉल्ट? इट वाज द फर्स्ट सॉल्ट जो आयोडाइज था, और टाटा का सॉल्ट कलरलेस होता है, बहुत साफ होता है, बहुत प्योर होता है, और पानी में डाल के उसको मिक्स करो तो पूरा घुल जाता है एंड यू विल नॉट इवन अंडरस्टैंड। वरना कोई दूसरा सॉल्ट रहेगा तो क्या होता है, वो थोड़ा सा पानी दिखता है कि मच्छूर बनता तेला मराठी, खारा पानी वो दिखता है, थोड़ा इम्प्योर दिखता है। देन ग्रोइंग क्रॉप्स, ग्रास, ट्रीज, गुडविल, पेटेंट, ट्रेडमार्क, शिप्स, वाटर, अगर आप समझो एक्वा गार्ड का ये पानी बेच रहे हो, या मिनरल वाटर का पानी बेचते हो एक्वाफीना, या ये जो अभी इसका ब्रांड है टाटा का ब्रांड है, या पेप्सी का ब्रांड है, या और कोई दूसरा ब्रांड है एक्वा, ये बिस्लरी है, ये अलग अलग ब्रांड्स हो, उनके लिए गुड्स हो जाते हैं। इलेक्ट्रिसिटी एक्सेट्रा, तो एमएसडी सेल क्या बेच रहे हैं? इलेक्ट्रिसिटी बेच रहे, तो अगर कोई इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कर रहा है तो दैट विल बी गुड्स फॉर हिम। एज रिगार्ड्स थिंग्स अटैच टू और फॉर्मिंग पार्ट ऑफ द लैंड मे बी सब्जेक्ट मैटर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल ओनली इफ इट इज सीवियर फ्रॉम द अर्थ। तो जब तक मेरे खेत में मेरी फसल खड़ी है वो गुड्स नहीं है, लेकिन द मोमेंट आई डिसाइड टू कट इट, उसका जो हार्वेस्ट होता है ना, कटाई कापनी, उसको कट करके जैसे अलग कर दिया दैट विल बी कंसिडर टू बी गुड्स। सो ये तो अंडरस्टैंडिंग है कि बेचने के लिए बनाया, और कभी कभी पहले ही बिक जाता है। या तुम्हारे पास समझो 3000 किलो राइस तुम्हारे इसमें बनेगा, 3000 किलो चावल बनेगा, वो मुझे बेच दो, तो ये कॉन्ट्रैक्ट पहले से ही तय होता है। तो देन डिपेंड्स, कभी कभी कम हो जाता है, कभी कभी ज़्यादा हो जाता है, तो मैं उसको पूछ सकता हूँ, अरे तुम्हारा रिक्वायरमेंट 3000 का, लेकिन मेरे पास 3500 है, ऊपर का लेगा क्या? वो बोलेगा ठीक है लेता हूँ या नहीं लेता हूँ बोलेगा। और अगर मेरे पास प्रोडक्शन ही कम हो गया, तो अभी देखो रिसेंटली इतना बड़ा रेन हुआ और इतना बड़ा फ्लड्स हुआ है, ओला दुष्काल पड़ रहा है, तो उससे क्या हुआ है, फसल बर्बाद हो गई है। तो अगर मैंने पहले किसी के साथ मेरा एग्रीमेंट हुआ है कि हाँ मैं इतना तुमको प्रोड्यूस करके दूंगा,
इतना मेरा कैपेसिटी है, लेकिन वो अभी समझो मेरा फसल बर्बाद हो गया रहेगा तो पाण्यात बुडला असेल तर आता कुठून देणार मी, तो नहीं दे पाऊंगा. सो दैट इज द थिंग. ओके, सो गुड्स का डेफिनेशन क्वाइट एग्जॉस्टिव है. नाउ सी व्हाट गुड्स एक्सक्लूड, एक बार फिर से डिस्कस कर लेते हैं. सो गुड्स इंक्लूड क्या क्या करता है वो हमने देखा, एंड गुड्स एक्सक्लूड एक्शनेबल क्लेम एंड मनी, वो मैंने पहले डिस्कस किया था. एक्शनेबल क्लेम मीन्स अ क्लेम विच कैन बी एनफोर्स थ्रू कोर्ट्स. तो अगर कोई आपके प्रॉपर्टी को ट्रेसपास कर रहा है, आपके प्रॉपर्टी को नुकसान कर रहा है, सो यू कैन फाइल दैट, फाइल अ सूट अगेंस्ट दैट पर्सन. या कोई आपको डिफेम कर रहा है तो एक्शनेबल क्लेम होता है. मनी रेफर्स ओनली टू लीगल टेंडर एंड नॉट कॉइन्स एंड फॉरेन करेंसी. सो लीगल टेंडर, हम जो रुपया यूज करते हैं हमारा करेंसी, वो गुड्स नहीं होता है. ओके, सो दिस इज अबाउट डेफिनेशन ऑफ गुड्स. तो डिफाइन गुड्स आएगा तो ये आपको लिखने को आना चाहिए, एंड यू मस्ट बी एबल टू राइट बोथ कि गुड्स में क्या इंक्लूड होता है और क्या एक्सक्लूड होता है. सो गुड इंक्लूड्स व्हाट एंड गुड एक्सक्लूड्स व्हाट, वो पूरा लिखना पड़ेगा. देन सी बायर सेलर, वेरी इजी. लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था, अ पर्सन हु बाइज और एग्रीज टू बाय इज अ बायर, एंड अ पर्सन हु सेल्स और एग्रीज टू सेल इज द सेलर. द टर्म बायर एंड सेलर आर कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर, मेकिंग द टू पार्टीज टू अ कॉन्ट्रैक्ट. इट मस्ट बी नोटेड दैट दीज टू टर्म्स आर यूज इन ब्रॉडर सेंस. तो उसका थैट डेफिनेशन से थोड़ा ब्रॉड मतलब निकलता है. देन डिलीवरी, वॉट इज डिलीवरी. अभी गुड्स को पकड़ के चलो, नहीं तो डिलीवरी, डोंट टेल मी दैट यू नो किसी औरत को बच्चा हो जाता है तो उसकी डिलीवरी हो गई, तो डिलीवर हो गया. सो यहाँ पे डिलीवरी इज व्हाट, विद रिस्पेक्ट टू द गुड्स. सो बी वेरी फर्म अबाउट योर कॉन्सेप्ट्स. वॉलेंटरी ट्रांसफर ऑफ पोजेशन फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर. तो अगर मैं समझो आपको कुछ चीज़ बेच रहा हूँ, अभी यहाँ पे मैंने बीच में पानी पीने का बॉटल रखा हुआ है, मुझे पानी पीने को ज़रूरत पड़ती है, ये आपके पास था आपने मुझे दे दिया, तो पोजेशन ट्रांसफर हो गया. डिलीवरी, वॉलेंटरी ट्रांसफर ऑफ पोजेशन फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर. डिलीवरी मीन्स ट्रांसफर ऑफ पोजेशन, दैट इज हैंडिंग द एक्चुअल कमोडिटी और गुड्स ओनली एंड नॉट द ओनरशिप. ओनरशिप इज अ डिफरेंट कंसेप्ट. देन गुड्स का डिलीवरेबल स्टेट. तो अभी देखो गुड्स कभी कभी क्या होता है ना, अनरेडी होते हैं, या गुड्स के टाइप है, फिनिश गुड्स है, अंडर प्रोडक्शन है, तो उसको फ्यूचर गुड्स बोला जाता है. अभी देखो सपोज आप गए विंडो शॉपिंग के लिए और आपको कोई शर्ट या टी शर्ट पसंद आ गया, यू कैन पे एंड इमिजिएटली बाय दैट. लेकिन अगर आपके साइज का शर्ट आपके पास नहीं है या वहाँ पे नहीं मिलता है या कुछ लोगों को नहीं जमता है, नाउ सी मेरे साइज का रेडीमेड शर्ट मिल जाता है, बड़ा साइज है, आई नीड अराउंड 3XL और 4XL, लेकिन मेरे को क्या होता है, आई नीड पॉकेट स्लाइटली बिगर, क्योंकि वो बड़ा वाला मोबाइल रहता है आजकल, सो उसको जेब में रखना है. एंड नाउडेज स्मार्टफोन्स आर स्लाइटली बिगर, LCD स्क्रीन वगैरह जो है तो साइज़ बढ़ गया, पहले कैसे छोटा सा मोबाइल था अभी बड़ा मोबाइल है, तो पॉकेट वो हिसाब से चाहिए, नहीं तो आपका अगर जेब में से मोबाइल बाहर आएगा तो प्रॉब्लम है. तो बाइक पे वगैरह तो मैं पैंट के जेब में भी रख लेता हूँ या बैग में भी रहता है मेरा, लेकिन व्हेन आई एम इन कोर्ट, व्हेन आई एम वॉकिंग, तो वो टाइम पे जेब में रहेगा तो अच्छा है, तो वो पूरा रहना चाहिए, तो मुझे वो टाइप का पॉकेट बड़ा चाहिए, तो पॉकेट का साइज़ बड़ा चाहिए. देन व्हाट हैपेंस यू नो, वी लॉयर्स रिक्वायर टू यूज़ दैट बैंड, ऐसा कोट एक बैंड लगाते हैं, मालूम है यहाँ पे वाइट बैंड, तो लगाने के लिए मुझे पूरा कॉलर बंद होने वाला शर्ट चाहिए. तो शर्ट रेडीमेड मेरे साइज़ का मिल जाता है लेकिन कॉलर छोटी पड़ती है, क्योंकि दे हैव देयर स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशंस. नाउ मी बीइंग लिफ्टर, बहुत कई साल पहले मैं पहलवान था, रिसेंटली भी मैं इंटरनेशनल मेडलिस्ट हुआ है, 1 मेडल्स इन वेट लिफ्टिंग. सो मेरा बॉडी थोड़ा बड़ा है, तो मेरा ये जो गला है ना वो थोड़ा सा बड़ा है, तो वो स्पेसिफिकेशन में नहीं बैठता है, तो वो हिसाब से मुझे यहाँ पे थोड़ा बड़ा साइज़ का चाहिए. और वो कैसा रहता है, अगर मेरे गले के साइज से ले लो तो मेरा शोल्डर और चेस्ट का साइज़ बहुत बड़ा हो जाएगा, वो शर्ट बहुत बड़ा दिखेगा. तो इट्स बेटर दैट आई गो फॉर अ शर्ट जो कि मैं बना के लूँ, सिला के लूँ, गेट स्टिच एज पर द रिक्वायरमेंट. तो मैं क्लॉथ लेता हूँ और उसको जाके देता हूँ टेलर को कि ये सी हो, तो वो मेरा मेजरमेंट्स लेता है, एंड देन वो टाइम लगता है, 2-4 दिन 5 दिन तो लगेंगे, 1 हफ्ता भी लग सकता है, ज़्यादा काम रहेगा उसके पास तो. सो नाउ सी गुड्स का डिलीवरेबल सेट मीन्स व्हाट, मैंने जाके रेडीमेड शर्ट खरीद लिया तो जाके खरीद लो, आ लो दूसरे दिन पहन लो, लेकिन उसको डिलीवरेबल स्टेट में नहीं है. अगर आपने कपड़ा लिया है तो उसको टेलर के पास देना पड़ेगा, देन ही विल कट इट,
देन उसका स्टिचिंग, देन फिनिशिंग एंड देन वो लास्ट में काजी बटन होता है, यहाँ पे जो होल लगता है बटन के लिए और बटन लगता है वो सबसे लास्ट में होता है। वो शर्ट भी काफ़ी स्टेजेस में से जाता है, ऐसा नहीं कि बनाया और हो गया। तो जब भी वो कंप्लीट हो जाएगा देन इट इज़ इन अ डिलीवरेबल स्टेट। तो डिलीवरेबल स्टेट मीन्स क्या होता है कि आप वो लेने को ना नहीं बोल सकते हो। अभी अगर वो मुझे बोलता है, अभी जो मेरा रेगुलर टेलर है ही इज़ हैबिचुएटेड, मेरा हमेशा का काम करता है, लेकिन अगर मैं किसी नया टेलर के पास चलूँ तो वो क्या बोलता है, साहब एक काम करो आप ट्रायल के लिए आ जाओ। तो शर्ट जब भी उसने खाली कटिंग स्टिचिंग किया रहता है ना, कच्चा रहता है, पूरा नहीं हुआ है, तभी वो दिखाता है एक बार और देखता है बराबर हुआ या नहीं। तो उसी टाइम पे वो बोलेगा कि ठीक है ऐसे ही लेके जाओ। अरे ऐसे लेके जाके कैसे चलेगा, अभी तक उसको पूरा फिनिशिंग होने का बाकी है, उसका स्टिचिंग बाकी है, और कुछ रहेगा तो वो बाकी है। सो दैट इज़ नॉट इन अ डिलीवरेबल सेट। या इसका एग्जाम्पल ले लो दैट यू वॉन्ट टू बाय अ सोफ़ा। तो अभी सोफ़ा तो हर दुकान में मिल जाता है, फर्नीचर के इतने सारे दुकान है थाने में, आप गए लेने, आपने पेमेंट कर दिया, इमीडिएटली आपको डिलीवरी हो जाएगी। लेकिन कभी कभी स्पेसिफिकेशन ज़्यादा होता है या कुछ स्पेशल चाहिए। अभी जैसा देखो कि आइडियली आप अगर कोई डबल बेड लोगे तो 6x6 होता है या 6x7 होता है, लेकिन आदमी अगर 6.5 फीट लंबा होगा तो अगर अमिताभ बच्चन जैसे हाइट वाले कोई आदमी को ये चाहिए तो वो बेड थोड़ा लंबा लगेगा, तो वो स्टैंडर्ड साइज में नहीं आता है। सो दैट हैज़ टू बी कस्टमाइज। कस्टमाइज मीन्स नॉट मेड टू ऑर्डर। तो वो पहले मेजरमेंट लेके वो बनाएगा देन देगा। तो समझो वो बोलता है ठीक है आप एक बार देख के जाओ, तो वो देख के आता है आदमी, हाँ ठीक है मैंने देखा, लेकिन अभी फिनिशिंग बाकी है उसका, सनमाइका या उसका पॉलिश वॉलिश सब फिनिश बाकी है। तो गुड्स आर नॉट इन डिलीवरेबल स्टेट। तो डिलीवरेबल स्टेट मीन्स व्हाट, कि जहाँ पे जो बायर है वो लेने को इनकार कर ही नहीं सकता है, उसको डिलीवरेबल स्टेट बोलते हैं। नाउ लेट अस सी व्हाट द डेफिनेशन इज। गुड्स आर सेट टू बी इन अ डिलीवरेबल स्टेट when they are in such state that the buyer would under the contract be bound to take the delivery of them. Goods are in a deliverable state when the seller has done all that is required on his part and the buyer cannot refuse to take. तो सब खत्म हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है और वो आपको डिलीवरी दे रहा है, मतलब आप ना नहीं बोल सकते हो। देन डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल, ये थोड़ा सा लंबा है समझ लो। अभी देखो कैसा होता है ना, आप इस कॉलेज में स्टूडेंट हो, क्या प्रूफ है, मैंने एडमिशन लिया है, तो कैसे प्रूव करोगे, यू हैव गॉट अ फी रिसीट फ्रॉम द कॉलेज एंड द कॉलेज विल ऑल्सो इश्यू यू, अभी तो हमारा टर्म शुरू ही नहीं हुआ है ये साल, वरना रोल नंबर के साथ में द कॉलेज विल ऑल्सो इश्यू यू आई कार्ड, एन आई कार्ड, आई कार्ड इज योर आइडेंटिटी, so that is your document of title, that is a document which shows that you are student in this college। अगर कल समझो अभी सब स्टूडेंट्स को नहीं पहचानते और अगर कोई अंदर आ गया तो हम पूछते हैं अरे तू कॉलेज से स्टूडेंट है क्या, बोलता हाँ हूँ ना, तो बता किधर है तेरा आई कार्ड। तो आप प्रूव कैसे करोगे कि कॉलेज के स्टूडेंट हो विद द आई कार्ड। सो आई कार्ड इज द डॉक्यूमेंट विच प्रूव्स दैट यू आर द स्टूडेंट इन कॉलेज। सिमिलरली देर आर सर्टन डॉक्यूमेंट्स ऑफ टाइटल। टाइटल मीन्स व्हाट, ओनरशिप राइट। तो ये गुड्स किसके है वो दिखाने का ओनरशिप है। से फॉर एग्जांपल नाउ आई हैव अ बाइक, मेरे पास एक रॉयल एनफील्ड का बुलेट है, मैं बोलता हूँ ये गाड़ी मेरा है, आप बोलोगे ठीक है मान लेता हूँ ये तुम्हारा है, लेकिन प्रूफ क्या है, तो मैं कैसे प्रूव करूँगा ये गाड़ी मेरा है। मेरे पास एक डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल है जिसको RC बुक बोलते हैं, RTO RC बुक, रजिस्ट्रेशन बुक, दैट बाइक इज़ इन माई नेम, मेरे नाम से उसका कागज़ है। या फ्लैट है तो मैं बोलता हूँ ये फ्लैट मेरा है, तो आप पूछोगे क्या डॉक्यूमेंट है दिखाओ, तो मेरे पास टाइटल का डॉक्यूमेंट है, आई हैव अ सेल एग्रीमेंट, मैंने पहले जिससे खरीदा था उसका और मेरा एग्रीमेंट है कि मैंने फ्लैट उससे परचेस किया है करके। या अभी जो मोबाइल हम लोग यूज़ कर रहे हैं, जो डिवाइस से मैं आपसे बात कर रहा हूँ, जो डिवाइस पर आप मुझे सुन रहे हो, ये मोबाइल आपका है, हाँ है, कैसे प्रूव करोगे, यू आर हैविंग अ रिसीट एंड मे बी इनिशियली वारंटी होता है वो भी आपके नाम से रहेगा। सो सी ये होता है। So now let us see what are the documents of title. A document of title to goods includes क्या क्या है देखो, one a bill of lading. तो lading means what, मैंने जाके अगर माल चढ़ाया है बेचने के लिए तो वो bill of lading होता है। Then dock warrant. Dock means what, गोदी, समुद्राच्या बाजूला जी गोदी असते जिकडे माल उतरतो, dock warrant. तो dock warrant मेरे नाम से होगा तो goods मेरे है। देन वॉर वॉर हाउस कीपर सर्टिफिकेट, वॉर हाउस कीपर इज अ स्पेशल एजेंट
जो गुड्स आपके बिहाफ पे रिसीव करता है, तो वॉर हाउस एजेंट का जो सर्टिफिकेट है दैट विल शो दैट डॉक्यूमेंट्स मेरे है। देन देर इज़ वन मोर टाइप ऑफ एजेंट, वॉर फिंगर का सर्टिफिकेट। देन रेलवे रिसीट। नाउ सी, इफ द गुड्स आर बीइंग सोल्ड बाय मी इन दिल्ली एंड यू आर इन मुंबई, तो मैं क्या करूँगा, उसको दिल्ली में चढ़ाऊँगा, मालगाड़ी में चढ़ाऊँगा, गुड्स ट्रेन में। तो वो जो रिसीट है ना रेलवे का, दैट विल शो दैट डॉक्यूमेंट्स आर माइन। अभी तक मैंने आपको डिलीवरी दिया है क्या, नहीं दिया है। वेन दोज डॉक्यूमेंट्स आर डिलीवर्ड एट से मुंबई सेंट्रल, देन यू विल गो देयर, पिकअप दोज गुड्स एंड ब्रिंग इट टू योर प्लेस, तो आपको मिल गए। तो तब तक वो डॉक्यूमेंट्स मेरे, गुड्स मेरे है, सो डॉक्यूमेंट मेरे नाम से रहेगा या आपके नाम से होगा कि डॉक्यूमेंट इसको देने हैं, नॉट डॉक्यूमेंट, द गुड्स आपको देने, तो आपके नाम पे रहेगा। रेलवे रिसिट, वारंट और ऑर्डर फॉर डिलीवरी ऑफ गुड्स एंड एनी अदर डॉक्यूमेंट विच इज यूज इन ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस एज प्रूफ ऑफ द पोजेशन और कंट्रोल ऑफ गुड्स और ऑथराइजिंग और परपोर्टिंग दैट इज हैविंग इट्स मीनिंग to authorize either by endorsement or by delivery by the possessor of the document to transfer or receive goods thereby presented। लंबा चौड़ा डेफिनेशन है लेकिन इतना आप समझ लो, मतलब पॉइंट वॉज उसको याद रखो, गुड्स आर सेट, सॉरी, अ डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल इंक्लूड्स नंबर वन बिल ऑफ लेडिंग, नंबर टू डॉक वॉरन, नंबर थ्री वेयर हाउस कीपर सर्टिफिकेट, नंबर फोर वॉर फिंगर सर्टिफिकेट, नंबर फाइव रेलवे रिसीट, नंबर सिक्स वॉरंट और ऑर्डर। इतना लिखा तो भी काफी है। सच टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट्स, सच अ डॉक्यूमेंट सिंबोलाइजेस द गुड्स एंड इज प्रूफ ऑफ देयर ओनरशिप। अभी देखो, मोबाइल मैंने खरीदा है, वो मैंने डीलर से खरीदा, जो मोबाइल शॉप है गैल उधर से खरीदा, लेकिन वो मोबाइल बनाया किसने, एक अभी सैमसंग कंपनी का है मेरा मोबाइल, तो सैमसंग कंपनी का मोबाइल बनाया किसने, सैमसंग कंपनी ने वो मोबाइल किसको दिया, जो यहाँ पे जो रिटेलर है उसको दिया। सो जब तक वो गुड्स उसके पास आ रहा है वो उसका प्रॉपर्टी है, एंड व्हेन मैं जाके दुकान में उसके पैसे दे के खरीदता हूँ देन वो मेरा बन जाता है। सो टिल दैट पॉइंट ऑफ टाइम गुड्स के अंदर है तब तक वो माल किसका है, वो गुड्स किसके है, वो डीलर के है, एंड व्हेन ही सेल्स इट टू यू देन ही ट्रांसफर्स द ओनरशिप। ओके, नाउ सी, उसका डिटेल आई विल अपलोड द फोटोज, ये बिल ऑफ लैडिंग, देन डॉक वारंट, देन वॉर हाउस कीपर सर्टिफिकेट क्या होता है वो मैंने डिस्कस किया है आपसे, खाली वो उसका एक टेक्स्ट भी आपको भेजूंगा। देन सी, सो फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू गुड्स का डेफिनेशन कौन सा इंपॉर्टेंट है, नंबर वन गुड्स, नंबर टू बायर सेलर पे तो कुछ नहीं आएगा मेरे हिसाब से, देन डिलीवरेबल स्टेट एंड डिलीवरी, दो छोटे छोटे डेफिनेशंस है, एंड देन डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल, डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल ऑफ गुड्स आर स्लाइटली लेंदी लेकिन वो करके रखो। देन गुड्स के टाइप, क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स, गुड्स के क्लासिफिकेशन भी होता है, दैट वी विल कंप्लीट टूडे। क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स, गुड्स आर क्लासिफाइड इन टू थ्री टाइप्स, टाइप्स ऑफ मतलब टाइप्स या क्लासिफिकेशन। नंबर वन एग्जिस्टिंग गुड्स, मतलब जो फिनिश प्रोडक्ट है जो आप जाके अब भी पैसे चुका के खरीद सकते हो रेडी। देन सेकेंड कैटेगरी इज फ्यूचर गुड्स, जो आपको ऑर्डर करने पड़ेंगे वो हिसाब से बना के मिलेगा। एंड थर्ड आर द कॉन्टिंजेंट गुड्स, जो एग्जिस्टिंग गुड्स है वो अगेन फर्दर थ्री टाइप्स में बाइफर्केट होता है। सो गुड्स का क्लासिफिकेशन तीन हो गया, नंबर वन एग्जिस्टिंग, नंबर टू फ्यूचर, एंड नंबर थ्री कॉन्टिंजेंट। देन एग्जिस्टिंग आर फर्दर क्लासिफाइड इनटू थ्री कैटेगरीज, नंबर वन स्पेसिफिक, नंबर टू एसर्टेन, एंड नंबर थ्री अनएसर्टेन। नाउ सी, फर्स्ट लेट अस सी व्हाट इज एग्जिस्टिंग गुड्स। एग्जिस्टिंग गुड्स, दीज आर गुड्स विच आर इन एग्जिस्टेंस एट द टाइम ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। एग्जाम्पल गिविंग अ शॉपर सेलिंग गुड्स इन द शॉप, तो मैं घड़ी खरीदना चाहता हूँ तो जाके मैंने घड़ी ले लिया, घड़ी में तैयारी क्या करना पड़ता है। लेकिन अभी ये जो मेरा चश्मा लगा हुआ है, ये नंबर वाला चश्मा, ये बायफोकल है, नॉट बायफोकल, प्रोग्रेसिव है, एंड दीज लेंसेज हैव टू बी प्रिपेयर्ड, तो ये मैं, ये फिनिश गुड्स नहीं, वहाँ पर जाकर मेरा नंबर एक बार चेक होता है एंड देन वो मेरा आँख का मेजरमेंट लेता है, क्योंकि ये जो प्रोग्रेसिव है ना, ये एक ही ग्लास में दोनों नंबर होते हैं,
नहीं तो बूढ़े लोगों का, पुराने लोगों का नंबर रहता है ना, यहाँ पे ऐसा एक अलग आपको फ्रेम दिखता है छोटा सा, मैग्नीफाइंग ग्लास जैसा, उसमें से नज़दीक का नंबर दिखता है। अभी देखो मेरी उम्र में दोनों नंबर होते हैं, नज़दीक का एक नंबर होता है और दूर का भी एक नंबर हो सकता है, या खाली नज़दीक का होता है। तो खाली नज़दीक का है तो वेरी इजी, एक रीडिंग ग्लासेस बना लो छोटा वाला जो यूज़ करते ना, छोटा वाला, दैट इज़ सफिशेंट। लेकिन ये जो मेरा है ये दोनों नंबर है। तो चश्मा मुझे बहुत छोटा था तभी आ गया था, आई वॉज इन 11th स्टैंडर्ड आई थिंक, सो कॉलेज में था, तो वो टाइम से मेरे को चश्मा है। तो अभी जैसे मेरा 40 क्रॉस हो गया, वो ये हो गया रीडिंग का, नज़दीक का नंबर 40 के एज में आ जाता है आदमी को, तो वो आ गया। सो नाउ आई एम हैविंग टू नंबर, सो वो मुझे लेना पड़ता है। तो मुझे क्या करना पड़ता है, ऑप्टिशन के पास जाओ, फ्रेम सिलेक्ट करो, फ्रेम रेडी है, फ्रेम सिलेक्ट करो, एंड देन लेंसेज बना के मुझे एक दो तीन या कभी कभी हफ्ता लग जाता है, यूजुअली 3-4 दिन लग जाते हैं। कोडैक के लेंसेस है, अच्छे वाले लेंसेस अगर आप बना के लेते हो, अच्छी क्वालिटी के, एंटी ग्लेयर एंड यू नो कुछ में दो चार चीज़ें रहती है उसमें जो अलग अलग क्वालिटी होती है, दैट विल टेक टाइम। सो वो एग्जिस्टिंग गुड्स नहीं, वो क्या फ्यूचर गुड है। तो अभी खाली फ्रेम लिया था, भी उसमें एक छोटा सा कांच लगा हुआ रहता है, वो नंबर का नहीं रहता, ऐसे ही प्लास्टिक का रहता है एक अंदाज के लिए। तो आप वो मेजरमेंट वगैरह लेके जैसे रिक्वायरमेंट रहता है वैसे दे देता हूँ, एंड देन 4-5 डेज के बाद में वो जैसे नंबर रेडी हो जाता है मुझे मिल जाता है। सो दो वो जो चश्मा लिया मैंने वो क्या था, वो एक फ्यूचर गुड्स था। और घड़ी लेने का, तो घड़ी का तो कुछ तैयारी करना नहीं पड़ता है, खाली जाके सिलेक्ट करो ये चाहिए ये दे दो। सो दोज आर द एग्जिस्टिंग गुड्स। देन एग्जिस्टिंग गुड्स में देखो तीन फर्दर स्पेसिफिकेशन है, स्पेसिफिक गुड्स, गुड्स विच हैव बीन आइडेंटिफाइड एंड एग्रीड बाय द पार्टी। अभी देखो ए है ना, वो अपनी गाड़ी बेचना चाहता है, तो बी आता है देखने के लिए, एंड बी ओके सर हाँ गाड़ी अच्छा मैं ले लूँगा, तो आइडेंटिफाई हो गया एंड स्पेसिफिक हो गया कि यस मैं ये गाड़ी ले रहा हूँ। लेकिन अगर मैं मार्केट में जाता हूँ मतलब डीलर के पास, तो इसमें से कौन सी आपको चाहिए, कलर कौन सा चाहिए, क्या चाहिए, वो हिसाब से आपको बोलना पड़ता है। तो स्पेसिफिक मीन्स व्हाट, कि ये स्पेसिफिक ये ले रहा हूँ मैं। देन सेकंड इज एसर्टेन गुड्स, गुड्स विच आर आइडेंटिफाइड आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट। मेनी अ टाइम्स इट इज यूज एज सिनोनिम टू स्पेसिफिक गुड्स। मतलब देखो एसर्टेन और अनएसर्टेन में आपको फर्क बताता हूँ क्या रहता है। अनएसर्टेन मीन्स अभी तक तैर नहीं हुआ है आपका। अभी देखो आप समझो किसी गोडाउन में जाते हो, या बड़े अभी आजकल देखो, पहले जैसा वो घर पे बनिया सामान ला के देता है वो तो अभी कल्चर खत्म हो गया। अभी तो हमको ही उठ के जाना पड़ता है, तो आप डीमार्ट जाते हो सामान लेने, ठीक है, और वहाँ पे एक बड़ी सी टंकी है जिसके अंदर कम से कम 300-500 किलो का राइस है। नाउ व्हाट इज़ योर रिक्वायरमेंट, सी प्रोविजन हमको पूरे महीने का या 2-3 महीने का करना पड़ता है। तो आइडियली सपोज आई रिक्वायर 20 kgs ऑफ राइस इन अ मंथ, एक महीने में 20 किलो चावल मेरे घर में खाया जाता है फॉर एग्जाम्पल, तो 20 किलो में लेना चाहता हूँ, लेकिन वहाँ पे 300-400 किलो है, उसमें से 20 किलो हम कौन सा मेरा नहीं, तो वो गुड्स है ना उसमें से मैं लूँगा, तो ये अनएसर्टेन गुड्स हो गया। और वही एसर्टेन कब हो जाता है, वेन आई गो देयर एंड रिमूव माई रिक्वायरमेंट, और 5 किलो जब मैं अलग थैली में डाल के उसका वजन करता हूँ, देन इट इज़ एसर्टेन। तो ये एसर्टेन गुड्स हो गया, और जो बड़ा वाला पड़ा हुआ है बोरी में वो क्या हो गया, वो अनएसर्टेन हो गया। या और एक एग्जांपल ले लो कि आई वांट टू बाय ऑयल, एडेबल ऑयल होता है ना घर में खाने में यूज़ होता है, खुला वाला ऑयल ले रहा हूँ, तो वो जो डीलर है उसके पास ऑयल का बहुत बड़ा टंकी में पूरा तेल ही तेल है, या दूध वाला है। अभी देखो आजकल तो हम लोग पैकेट का दूध पी रहे हैं, वारना गोकुल या कोई मदर्स डेरी या कोई और, तो वो कैसे एक एक लीटर का थैली में आता है, वरना पहले ज़माने में कैसे दूध वाला भैया आता था, तो वो भैया क्या करता था, पहले भैंस का दूध धोएगा, वो दूध निकालेगा एंड देन उसको बड़ा सा एक ये रहता है कैन रहता है किटली मंडप तेला, उसमें वो पूरा भरेगा एंड देन घर घर जाके वो डिस्ट्रीब्यूट करेगा। तो वो बड़ा सा किटली लेके आपके पास आया है, वो किटली के अंदर बहुत सारा दूध है, देन उसके अंदर वो मेजरमेंट का लेके जब आपको दूध माप के उसका मेजरमेंट लेके आपके इसमें डालता है, आपके बर्तन में डालता है, वो टाइम पे जो आपके हाथ में गया वो एसर्टेन हो गया। तो उसके पास जो बेचने के लिए गुड्स है जिसका वजन हुआ नहीं है, पैकिंग हुआ नहीं है, वो अनएसर्टेन गुड हो गया। एंड व्हेन यू बाय दैट एंड व्हेन यू डिसाइड के, या समझो वहाँ पे एक बड़ा सा बोरी है उसके अंदर समझो 100 किलो साबूदाना पड़ा है, तो आपको 100 किलो साबूदाना तो नहीं लगता है, 1 या 2 किलो बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो वो 2 किलो आप लेते हो। या समझो मार्केट में जाते हो तो वहाँ पे 100 200-300 किलो का ये पड़ा है, प्याज पड़ा है, ओनियन पड़ा है,
उसमें से आप निकाल निकाल के चुन के जब भी वजन करके आप ना अलग लेते हो वो आपका हो जाता है। तो वहाँ पे जो बड़ा सा स्टॉक पड़ा हुआ है वो अनएसर्टेन है, और उसको प्रोसेस करके जब आपकी रिक्वायरमेंट आपके ऑर्डर के हिसाब से अलग उसको मेजरमेंट करके, तो ऑयल है तो वेट किया या लिक्विड है तो उसका लीटर में मेजरमेंट लिया, एंड वेन अलग आपको देने के लिए पैकिंग हो गया, देन इट बिकम्स एसर्टेन गुड्स। अनएसर्टेन गुड्स द गुड्स विच हैव नॉट बीन स्पेसिफिकली आइडेंटिफाइड एसर्टेन, और जो आइडेंटिफाइड हो गया वो एसर्टेन हो गया। या अभी देखो कोई बड़ा सा स्टोर में मैं गया इलेक्ट्रॉनिक्स के, एंड आई वॉन्ट टू बाय एलसीडी टीवी, तो वहाँ पे तो बहुत सारे मॉडल्स रखे हुए हैं, सोनी का है, सैमसंग का है, एमआई का है, जेवीसी का है, दुनिया भर के मॉडल्स है, फलाना ढिम का बहुत सारे मॉडल पड़े हुए हैं। उसमें से मैं जब आइडेंटिफाई करता हूँ कि यस मुझे ये वाला चाहिए, जेवीसी का चाहिए या सैमसंग का चाहिए या सोनी का चाहिए, तो वो एसर्टेन हो गया कि मुझे ये वाला चाहिए। देन कॉन्टिंजेंट गुड्स, दीज आर गुड्स द एक्विजिशन ऑफ विच बाय द सेलर डिपेंड्स अपॉन अ कॉन्टिंजेंसी विच मे और मे नॉट हैपन, तो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। दे आर ऑल्सो अ टाइप ऑफ फ्यूचर गुड्स, तो फ्यूचर के ऊपर ही होता है, एक कॉन्टिंजेंसी है, एक इवेंट है, जो हो गया तो हो गया, नहीं हो गया तो नहीं हो गया, दैट काइंड ऑफ थिंग। देन प्राइस, प्राइस मतलब क्या, कंसिडरेशन, जैसे आपने कॉन्ट्रैक्ट में देखा था कंसिडरेशन, मोह बदला, तो वह एप्पल कैसे दिए, सेब कैसा दिया, वह 120 रुपये किलो, तो ये कंसिडरेशन हो गया, प्राइस हो गया, प्राइस मीन्स कंसिडरेशन। एंड प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी एज जनरल प्रॉपर्टी इन गुड्स एंड नॉट मियरली स्पेशल प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी रिफर्स टू ओनरशिप ऑफ गुड्स और नॉट मियरली स्पेसिफिक इंटरेस्ट इन द गुड्स, तो गुड्स का खाली पोजेशन लेके फायदा नहीं, ओनरशिप भी मिलना चाहिए, दैट इज द कंसेप्ट, सो दैट वी विल सी फर्दर। फॉर्मेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एंड डिस्टिंक्शन वी विल डू इन नेक्स्ट लेक्चर।